हमें इश्क का दर्स जिसने दिया, खुदा का वो मकबूल बंदा रजा है, ये उस पर मेरे मुस्तफ़ा की अता है। जो अहमद रजा आला हजरत बना है, वो तकवे में फतवे में सबसे जुदा है। रजा मेरे आका का एक मोजेज़ा है, करे कोई आला की तौसीफ ऐसे, रजा ने बयां की है तारीफ जैसे। बहुत से उलूमों का मालिक रजा है, वो यूं ही नहीं आला हजरत बना है। अरे मुनकिरों का मेयार देखो, जिंदाबाद जिंदाबाद, क्या उसका किरदार